के प्रयोग में कोई बड़ी बात नहीं है। चुपचाप एक छोटी सी बिल्ली रहेगी, भूखी रहेगी, बाहर में एक मछली रहेगी, एक पिंजरा में बंद रहेगा, वो कोशिश करते रहेगा उसको खाऊं खाऊं, क्योंकि जानते हो बिल्ली जो है वो उनको मछली जो है ज्यादा पसंद है। तो वो अब मछली जिंदा रहेगा मरा रहेगा? मछली मरा रहेगा भैया। अच्छा, ये बिल्ली जिंदा रहेगा मरा रहेगा? जिंदा रहेगा।